power to give orders or make decisions. As a child, एक child के लिए who is a figure of authority? His parents. And the next figure of authority can be his teacher. A person who has the authority over the child. ठीक है? तो इस sentence में APJ is saying that whenever a child is born, he has some inherited characteristics. Inherited means ऐसे characteristics, ऐसी qualities जो कि आपने अपने parents से inherit की हैं by birth. वो कह रहे हैं कि जब भी आप किसी particular socio-economic means monetary wise, कैसे type की family में born हुए हैं, कैसे type के emotional environment में आपका अपब्रिंगिंग हुआ है, वो सब चीजों से आपको कुछ पर्टिकुलर क्वालिटीज मिलती हैं. आपके पेरेंट्स आपको कुछ पर्टिकुलर क्वालिटीज देते हैं. एपीजे सेज, आई इनहेरिटेड ऑनेस्टी एंड सेल्फ डिसिप्लिन फ्रॉम माय फादर. फ्रॉम माय मदर आई इनहेरिटेड फेथ इन गुडनेस एंड डीप काइंडनेस एंड सो डिड माय थ्री ब्रदर्स एंड सिस्टर्स. तो APJ कहते हैं, नाउ ही इज टेलिंग अस व्हाट आर द क्वालिटीज दैट ही हैज इनहेरिटेड फ्रॉम हिज पेरेंट्स. फ्रॉम हिज फादर ही हैज इनहेरिटेड ऑनेस्टी एंड सेल्फ डिसिप्लिन, सच्चाई और अनुशासन. एंड फ्रॉम हिज मदर ही हैज इनहेरिटेड फेथ इन गुडनेस, अच्छाई में बिलीव करना, एंड डीप काइंडनेस, दयालुपन. और वो कहते हैं कि यही क्वालिटीज मेरे तीनों बहन भाइयों ने भी मेरे पेरेंट्स से इनहेरिट की हैं. तो इन सभी ब्रदर सिस्टर्स को इनके पेरेंट्स ने ये क्वालिटीज इनहेरिटेंस में दी हैं. आई हैड थ्री क्लोज फ्रेंड्स इन माय चाइल्डहुड, रामानाथा शास्त्री, अरविंदन एंड शिवा प्रकाशन. Now APJ is introducing his three close friends, his best friends in his childhood. Their names are Ramananda Sastri, Arvindan and Siva Prakasan. All these boys were from orthodox Hindu Brahmin families. Orthodox means very strict. They follow their religion very strictly. And they belong to which religion? They were Hindus from Brahmin families. As children, none of us ever felt any difference amongst ourselves because of our religious differences and upbringing. Now, APJ belongs to a Muslim family and he says that during the childhood, we all friends were so close to each other, they never felt that they belonged to different religions. Religion was not a barrier in their friendship. In fact, Ramananda Sastri was the son of Pakshi Lakshmana Sastri, the high priest of the Rameshwaram temple. Now, there is a very famous temple in Rameshwaram, the Rameshwaram temple. And here APJ is telling us that his best friend Ramananda Sastri was the son of the priest of this temple. The name of the priest was Pakshi Lakshmana Sastri. Later, he took over the priesthood of the Rameshwaram temple from his father. Arvindan went into the business of arranging transport for visiting pilgrims and Shiva Prakashan became a catering contractor for the Southern Railways. Now, when these three friends grew up, Ramananda Sastri took the priesthood of the Rameshwaram temple. Arvindan took a business of arranging transport for the pilgrims who were visiting the Rameshwaram temple. And Shiva Prakashan became a catering contractor for the Southern Railways. So he was in charge of the catering for the railways, for the trains. Catering means train par jo khana peena supply karte hain, jo unki kitchen ko manage karte hain, unhe kehte hain caterer. To APJ ka jo third friend tha, Shiva Prakashan, wo Southern Railways ki jitni bhi trains hai wahan par केटरिंग को मैनेज करता था, उसने उसका कॉन्ट्रैक्ट लिया हुआ था. ड्यूरिंग द एनुअल श्री सीता रामा कल्याणम सेरेमनी, आर फैमिली यूज टू अरेंज बोट्स विद अ स्पेशल प्लेटफॉर्म फॉर कैरिंग आइडल्स ऑफ द लॉर्ड फ्रॉम द टेंपल टू द मैरिज साइट सिचुएटेड इन द मिडल ऑफ द पॉन्ड कॉल्ड राम तीर्था विच वॉज नियर आर हाउस. रामा कल्याणम सेरेमनी इज also known as Kalyan Utsav.
इट मींस मैरिज फेस्टिवल. साउथ इंडिया में मैरिज को क्या बोलते हैं? कल्याणम. तो राम और सीता की शादी को बोलते हैं सीता राम कल्याणम सेरेमनी. इट इज द सेरेमनी ऑफ द रीडिपिक्शन ऑफ द मैरिज बिटवीन सीता एंड राम. तो लॉर्ड राम एंड सीता की मैरिज को दोबारा से सारे लोग डिपिक्ट करते हैं, यानी कि उसको फिर से इनएक्ट करते हैं कि उनकी शादी हो रही है दोबारा से, भगवान जी की शादी करवाते हैं, उसे कहते हैं श्री सीता राम कल्याणम सेरेमनी. तो जब भी ये सेरेमनी होती थी, इस सेरेमनी में एपीजे अब्दुल कलाम की फैमिली भी पार्टिसिपेट करती थी. वो क्या पार्टिसिपेट करती थी? वो बोट्स अरेंज करती थी और वो इन बोट्स के ऊपर एक स्पेशल प्लेटफॉर्म बनाते थे जिस पर ये मूर्तियों को ट्रांसपोर्ट किया जाता था. सीता और राम की मूर्ति को इस प्लेटफॉर्म पर रखकर बोट द्वारा मंदिर से मैरिज साइट पर ले जाया जाता था. मैरिज साइट मीन्स वो जगह जहां पर इन मूर्तियों की शादी की जाती थी. और ये जो मैरिज साइट है ये एक तालाब के बीचों बीच लोकेटेड था. तालाब का नाम था राम तीर्थ था और ये पॉन्ड एपीजे अब्दुल कलाम के घर के बहुत पास था. सो फ्रॉम दिस एपीजे वॉन्ट्स टू टेल अस दैट देर वॉज नो रिलीजियस बैरियर इन हिज लाइफ. जब वो बड़े हो रहे थे तो उन्होंने कभी ये फर्क ही नहीं सोचा कि हिंदू और मुस्लिम में कोई फर्क होता है. हिंदूज के फेस्टिवल में भी वो लोग बहुत दिल से बहुत खुशी से पार्टिसिपेट करते थे. ये जो फेस्टिवल होता था श्री सीता राम कल्याणम सेरेमनी, जिसमें के लॉर्ड राम एंड सीता की आइडल्स की शादी करवाई जाती थी, इसमें एपीजे अब्दुल कलाम की फैमिली बोट्स अरेंज करती थी जिन बोट्स के प्लेटफॉर्म पर इन आइडल्स को रखकर मंदिर से मैरिज साइट पर ले जाया जाता था. ये जो मैरिज साइट थी ये राम तीर्था नाम के पॉन्ड के बीच में थी और ये पॉन्ड एपीजे के घर के बहुत पास था. इवेंट्स फ्रॉम द रामायणा एंड फ्रॉम द लाइफ ऑफ द प्रॉफिट वर द बेड टाइम स्टोरीज माई मदर एंड ग्रैंड मदर वुड टेल द चिल्ड्रन इन आवर फैमिली. बचपन में सभी ने बेड टाइम स्टोरी सुनी है, सभी की मम्मा ग्रैंड मम्मा उन्हें कुछ कहानियां सुनाती हैं. एपीजे सेज दैट दे लिसन्ड टू स्टोरीज फ्रॉम रामायणा एंड फ्रॉम द लाइफ ऑफ द प्रॉफिट बोथ. सो दे वुड लिसन टू स्टोरीज ऑफ हिंदू गॉड्स एंड ऑफ मुस्लिम गॉड्स. तो कोई फर्क नहीं था उनकी अपब्रिंगिंग में रिलीजन की वजह से, सभी कहानियां उन्हें उनकी मदर और ग्रैंड मदर सुनाया करती थी. One day when I was in the 5th standard at the Rameshwaram Elementary School, a new teacher came to our class. I used to wear a cap which marked me as a Muslim and I always sat in the front row next to Ramanada Sastri who wore the sacred thread. अब जैसे कि एपीजे अब्दुल कलाम एक मुस्लिम फैमिली को बिलोंग करते थे, वो अपने सिर पे कैप पहना करते थे जिससे आइडेंटिफाई होता था कि वो मुस्लिम है, और उनका फ्रेंड रामानादा शास्त्री जो कि रामेश्वरम टेम्पल के प्रीस्ट के बेटे थे जो कि एक हिंदू ब्राह्मण फैमिली को बिलोंग करते थे, वो अपने गले में ये सेक्रेट थ्रेड पहना करते थे जो कि ब्राह्मण्स पहनते हैं. जब ये बच्चे क्लास 5 में थे इनकी क्लास में एक नए टीचर आए. क्या इंसिडेंट हुआ आगे पढ़ते हैं. द न्यू टीचर कुड नॉट स्टमक अ हिंदू प्रीस्ट सन सिटिंग विद अ मुस्लिम बॉय. स्टमक मीन्स कुड नॉट टॉलरेट. अब ये जो नए टीचर आए इनकी क्लास में वो ये बर्दाश्त नहीं कर पाए कि एक हिंदू प्रीस्ट एक पंडित जी के बेटे के साथ एक मुस्लिम लड़का बैठा हुआ है. इन अकॉर्डिंग